हेलो गाइज, कैसे हो आप लोग। तो गाइज आज की हमारी लॉन्ग वीडियो में आपका स्वागत। तो गाइज ये मेरे पास एक और झुमका राखी पड़ी हुई थी, तो मैंने सोचा इससे भी कुछ ना कुछ न्यू बनाते हैं। तो गाइज इससे मैं क्या बना रही हूँ, ये वीडियो में आप एंड तक बने रहे, आप लोगों को भी पता चलेगा और काफ़ी अच्छा बनेगा। तो गाइज मैं आप लोगों को बता ही देती हूँ, क्योंकि आपने थंबनेल देखा होगा, उसमें पता चल ही गया होगा, और जिनको पता नहीं चला उनको मैं बता देती हूँ। इससे मैं बना रही हूँ आज साड़ी पिन। तो गाइज उसके लिए मैंने धागे में से मोती वगैरह निकाल दिए। अब ये धागा भी इसका निकाल रही हूँ। मुझे जो ये कुंदन टाइप का ये चाहिए सिर्फ। तो गाइज ये आधा तो बना हुआ ही है, इसमें ज़्यादा कोई टाइम नहीं लगेगा और ना ही ज़्यादा कोई मेहनत है इसमें, बहुत इजीली मैं बना लूँगी। अगर आप लोगों के पास भी ऐसे पड़ी हुई है राखी वगैरह, तो आप ऐसे इसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो गाइज ये दिखने में काफ़ी सुंदर है, तो मैंने सोचा इसका साड़ी पिन ही बनाते हैं। तो गाइज उसके लिए ले रही हूँ मैं ये वैक्स की पट्टी, जो अपन वैक्स करते हैं वो पट्टी आती है ना, वो वाली लिए। आप कुछ भी ले सकते हो, प्लास्टिक सीट भी ले सकते हो। तो गाइज मेरे पास वैक्स की पट्टी थी, तो मैंने यही ली है, और अब मैं लगाऊंगी इसके पीछे अच्छे से फैब्रिक ग्लू। तो गाइज जैसा कि मैं हर वीडियो में बताती हूँ कि हमें फैब्रिक ग्लू लगाने में कोई कंजूसी नहीं रखनी है। तो गाइज मैं फैब्रिक ग्लू लगा रही हूँ, तब तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कीजिए। अब मैं इसको अच्छे से इस पर चिपका दूंगी। चिपकाने के बाद गाइज इसकी साइज का मैं इसे कटआउट निकाल लूँगी। ये कटआउट निकाल के मैंने रख लिया है साइड में। अब इसके पीछे लगाऊंगी मैं जो अपने साड़ी का पिन आता ना फैंसी, तो ये लेके आई थी मेरे पास, प्लेन पिन पड़ा हुआ ऐसे मैं बनाने के लिए लेके आई हूँ। तो ये अब इसके अच्छे से पीछे चिपका देंगे। तो गाइज इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, बहुत ईजी है इसको बनाना, और बड़ी आसानी से बन जाता है। ये ज़्यादा से ज़्यादा 10 मिनट का काम है। तो गाइज आप लोग भी घर पे ज़रूर ट्राई करें, और वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर करें। और गाइज फाइनल रिजल्ट बहुत सुंदर आने वाला है। जैसे मैंने चिपकाया सेम वैसे ही आप लोगों को भी चिपकाना है, और फिर एक टुकड़ा और वैक्स स्ट्रिप का लेके मैं अच्छे से चिपका दूंगी, जिससे कि ये निकलेगा नहीं। तो गाइज जो भी वीडियो पे नए आए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और आप मुझे सपोर्ट करें। और ऐसे छोटी छोटी चीज़ों से वेस्ट में से मैं बेस्ट बनाती रहती हूँ, तो वो वीडियो भी मैं सब डालूंगी। आप लोग सारे वीडियो देखें, और मैंने बहुत सारे वीडियो चैनल पे डाल रखे। तो गाइज ये देख लीजिए इसका फाइनल लुक। तो गाइज दिखने में बहुत सुंदर लग रही है। तो गाइज कैसा लगा ये जुगाड़ वेस्ट में से बेस्ट। ओके गाइज, बाय बाय, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।